Hello everyone. So guys, in this class we are going to solve Todd's questions. So guys, in this class we are going to solve passage based questions. We will read passages and then we are going to solve questions. So let's solve it. So first passage that is on your screen. Vicarious liability is a term that combines the words vicarious and liability. Vicarious means feeling or experience something through reading or watching about someone else doing something rather than doing it yourself. ठीक है, जो आपने liability है किसी और के ऊपर दे दी कि आप आपका जो काम है वो कोई और करेगा. That is the main understanding of vicarious liability. And the state of being legally responsible for something is referred to as liability. As a result, vicarious liability can be defined as a concept used to impose strict liability on someone who lack primary liability. Then that it is not at fault. Not at fault. It literally means that one person is liable for the torts committed by another. A party may be charged with vicarious liability in a number of situations. As an example, parents may be held vicariously liable for their children's negligent action. Furthermore, the employer is liable for his employee's tort. The liability, however, arises only when the employee is acting in the course of his or her employment. It should be noted that vicarious liability can be established even if the claimant cannot identify which employee violated the duty of care. The respondeat superior doctrine applies to the employer-employee relationship. ठीक है, मान लीजिए कोई कंपनी है, वो किसी को हायर कर रही है, तो that will be a example of vicarious liability. The doctrine holds employer accountable for their employee's lack of care to whom the employees own a duty of care. The employee's negligence must occur within the scope of her employment in order to invoke the respondeat superior doctrine. ठीक है, समझ में आ गया? तो एक बार जल्दी से आप लोग फिर से रीड कर लो. आई एम गिविंग यू 30 सेकेंड्स. ठीक है, चलिए नेक्स्ट पार्ट पे मूव करते हैं. फर्दर मोर इट इज क्रिटिकली टू डिटरमाइन वेदर द बी इज एन एम्प्लॉय ऑफ ए और वेदर बी वॉज एक्टिंग विद इन द स्कोप ऑफ हिज हर इज और हर एम्प्लॉयमेंट. ठीक है, ये चीज़ आपको उसमें ध्यान रखनी है कि चेक करनी पड़ेगी कि वेदर जिसके ऊपर वेकैरियस लाइबिलिटी बन रही है वो एम्प्लॉयर है कि नहीं है. ठीक है, चलिए नेक्स्ट इज An employer can be held liable for his employee's action only if they occur during the course of employment. ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखेंगे. मैं मार्क कर दे रहा हूँ ये वर्ड, कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट. द टर्म कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट रिफर्स टू वैन एम्प्लॉयर ऑथराइजेज एन एम्प्लॉय टू कमिट अ रॉन्गफुल एक्ट और वैन एन एम्प्लॉय कमिट्स एन ऑथराइज एक्ट इन एन अनऑथराइज मैनर. ठीक है, इन अनऑथराइज मैनर. To hold the master vicariously liable for their servant, it must be proven that the act was authorized by him or performed in the course of employment. ठीक है, clear है यहाँ तक? The term course of employment refers to a wrongful act authorized by master or wrongful unauthorized mode of doing what the master has authorized. An employee who defies an employer's express provision not to do something does not absolve the employer if the prohibited act causes the harm.
the rule of common employment, if both the victim and wrongdoer were in the employment of the master at the time of wrongful act, is an exception to the rule that a master is liable for the wrongs of a servant committed in the course of employment. ठीक है, क्लियर है, ये इजी सा पैसेज है. चलिए हम लोग क्वेश्चंस पे आते हैं. फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, दैट इज ऑन योर स्क्रीन. चलिए रीड करिए जल्दी से. रमेश वर्क्ड एज एन अटेंडेंट एट ए पेट्रोल पंप. ऑल्दो स्मोकिंग इनसाइड द फिलिंग स्टेशन वाज एक्सप्रेसली बैंड बाय द ओनर, रमेश ऑफन स्मोक वाइल डिलीवरिंग पेट्रोल. वन डे दिस लेड टू फायर एंड किल्ड 5%. डिसाइड इफ द ओनर इज प्रिकेरियसली लायबल और नॉट. ठीक है, सो देखिए इसमें जो ए ऑप्शन है वो कम्प्लीटली रॉन्ग है. ठीक है, फायर लगी है, कोई ना कोई तो लाइबल होगा ही होगा. अब देखिए बी और सी में आपको ऑप्शन चूज करना है. ठीक है, सो इसका राइट जो आंसर है दैट इज डी. ठीक है, डी इज दी राइट आंसर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं. अमित एंड पीयूष वर्कड एज ए driver and conductor respectively in a bus owned by Rakesh. One day Amit, without owner's permission, allowed Piyush to drive the bus, although he wasn't very proficient at driving. ठीक है, देखो ध्यान रखिएगा, allowed is a word जो है ना, and without owner's permission. ठीक है, बिना permission के आपने दे दी किसी को गाड़ी. The bus met with an accident and many passengers and Amit were injured. One of the passengers filed a suit against the Rakesh claiming compensation for the accident. Decide the case. सो इसमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, राइट आंसर इज डी. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं. इजी क्वेश्चन है ये तो. रुक जाइए, मैं शायद थोड़ा गलत बता दिया आपको, एक मिनट रुकना जरा. राइट आंसर है इसका ए, रमे. ये देखिए डी तो होगा ही नहीं, कोई ना कोई लायबल इसमें होगा. ठीक है, समवन विल बी लायबल इन दिस, सो डी विल नॉट बी द राइट ऑप्शन. ठीक है, फिर नेक्स्ट है, रमेश इज वेकेरियसली लायबल एज पीयूष वाज डूइंग एन अनऑथराइज वे इन रॉन्ग मैनर, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा. क्लियर है यहाँ तक? तो इसमें जो राकेश की लायबिलिटी है वो नहीं बनेगी, बिकॉज राकेश इज नॉट विकेरियसली लायबल एज ड्राइविंग अ बस वॉज आउटसाइड पीयूष कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट. ठीक है, चलिए ए इज द राइट आंसर. चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे मूव करेंगे. अब नेक्स्ट है, फॉलो द फैक्चुअल सिनेरियो ऑफ द अबव क्वेश्चन. वन डे अमित वॉज ड्राइविंग द बस व्हेन इट मेट विद एन एक्सीडेंट एंड पीयूष वॉज इंजर्ड. ठीक है, पीयूष को चोट लग गई. पीयूष फील्ड अ सूट अगेंस्ट राकेश होल्डिंग हिम लाइबल फॉर अमित सेक्शन एज अमित वॉज अंडर राकेश एम्प्लॉयमेंट. तो वॉट विल बी द राइट आंसर? सो राइट गाइज, एज यू नो इसमें जो लाइबिलिटी होगी राकेश की नहीं होगी, एंड द राइट आंसर इज बी, राकेश इज नॉट विकेरियसली लाइबल टू पीयूष ड्यू टू रूल ऑफ कॉमन एम्प्लॉयमेंट. ठीक है,
क्लियर, कोई डाउट तो नहीं इसमें यहाँ तक? ठीक है, तो अमित की इसमें लाइबिलिटी होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। रीड करिए। केपी ग्रुप वाज अवार्डेड द कॉन्ट्रैक्ट टू बिल्ड सॉल्ट लेक मेट्रो स्टेशन इन कोलकाता। द खदानी ग्रुप वाज अवार्डेड द कॉन्ट्रैक्ट टू बिल्ड अ मॉल एडजेसेंट टू द स्टेशन। केपी ग्रुप रैन बस टू फेरीज इट एम्प्लॉयज टू वर्क साइट एंड बस स्टाफ वॉज एक्सप्लिसिटली प्रोहिबिटेड फ्रॉम कैरिंग एनी वन अदर देन केपी ग्रुप्स एम्प्लॉयज। द बसेज ऑल्सो कंटेन नोटिसेस रिगार्डिंग सेम। वन डे राज एंड एम्प्लॉय ऑफ द खदानी ग्रुप हैड बोर्डेड द बस। द बस मेट विद एन एक्सीडेंट एंड मैनी पैसेंजर इंक्लूडेड राज वॉज इंजर्ड। डिसाइड द ग्रुप्स लाइबिलिटी टू राज। ठीक है, तो इसमें राइट आंसर होगा आपका जो केपी ग्रुप है दैट विल बी विकैरियस लाइबल टू राज एज एक्सप्रेस प्रोबिशन व्हेन डिफाइड डज नॉट एब्जॉल्व देम ऑफ देयर ड्यूटीज। ठीक है, लाइबल होगा आपका केपी ग्रुप। केपी इज बेसिकली बस वो चला रहा है, दैट इज द मेन रीजन लिखा हुआ है इसमें, देखो आपके सामने। क्लियर है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं हम लोग। एक्स ड्राइवर ड्रोव रेकलेसली एंड ड्रोव ओवर ए पेडेस्ट्रियन वाइल गोइंग टू पिक एक्स फ्रॉम ऑफिस। सो डिसाइड एक्स लाइबिलिटी, बताइए इसमें। अब इसमें डेफिनेटली एक्स विल एक्स की इसमें विकैरियसली लाइबल होगा एज इट वॉज ड्यूरिंग द ड्राइवर्स कोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट। ठीक है, क्लियर, इजी सा क्वेश्चन है, समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट पे मूव करते हैं। नेक्स्ट पैसेज है दैट इज ऑन नेग्लिजेंस, जल्दी से रीड करिए। नेग्लिजेंस इज सेड टू हैव बीन कमिटेड व्हेन देयर वॉज अ ड्यूटी ऑफ केयर एंड देयर वॉज अ ब्रीच ऑफ दैट ड्यूटी रिजल्टिंग इन डैमेजेस। टू विन अ नेग्लिजेंस केस द प्लेंटिफ द पर्सन इंजर्ड मस्ट डेमोस्ट्रेट द फॉलोइंग फोर एलिमेंट्स। द डिफेंडेंट ओन्ड अ लीगल ड्यूटी टू द प्लेंटिफ अंडर द सर्कमस्टेंसेज। द डिफेंडेंट ब्रीच द लीगल ड्यूटी बाई एक्टिंग और फेलिंग टू एक्ट इन अ सर्टन वे। The defendant action actually caused the plaintiff's injury and the plaintiff was harmed or injured. To prosecute a medical professional for negligence under the criminal law, it must be demonstrated that the accused did or failed to do something that no medical professional in his or her ordinary senses and prudence would have done or failed to do in giving facts and circumstances. ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। अब देखिए एक छोटी सी शॉर्ट स्टोरी टाइप की है। द एक्यूज डॉक्टर रिस्क शुड हैव बीन ऑफ नेचर सच ए नेचर दैट द इंजरी दैट रिजल्टेड वाज मोस्ट लाइकली इमिनेंट। इन जैकब मैथ्यू केस द कोर्ट क्लियरली स्टेटेड इन द क्रिमिनल लॉ द मेडिकल प्रोफेशनल्स आर एलिवेटेड अबव ऑर्डिनरी मॉर्टल्स। It was also decided that in order to prosecute medical professional for negligence under the criminal law, more than mere negligence had to be proven. ठीक है, सिर्फ negligence नहीं, more than mere negligence has to be proven. Medical professional work with the patients and are expected to make the best decision possibly given the circumstances. Sometimes the decision is wrong, but that does not mean that the medical professional is guilty of criminal negligence. ठीक है, ध्यान रखिएगा। फिर एक और केस है इन अंजना अग्नोत्री वर्सेज स्टेट ऑफ हरियाणा। द कोर्ट हेल्ड दैट वाइल अ मेडिकल प्रोफेशनल मे बी लाइबल टू पे डैमेजेस द मेडिकल प्रोफेशनल शुड नॉट बी ड्रैग्ड इन अ क्रिमिनल प्रोसीडिंग। वरना सब कोई भी डॉक्टर बनना ही नहीं चाहेगा अनलेस द नेग्लिजेंस ऑफ ए हायर
order is demonstrated. As a result, the Jacob Matthew case, the court held that in order to establish criminal negligence against a medical professional, it must be demonstrated that the accused did or failed to do something in the given facts and circumstances of the cases that no medical professional in his or her ordinary senses and prudence would have done or failed to do so. ठीक है, clear? कोई doubt तो नहीं इसमें? चलिए next उस पे आते हैं. आपका question है, read करिए. अब इसमें क्या हो रहा है, जैक एंड स्पैरो टू साइंटिस्ट हैं एंड दे डेवलप्ड अ पिल दैट हैज मल्टीपल फंक्शंस इंक्लूडिंग रेडियो एक्टिव प्रॉपर्टीज. हाउएवर दे आर स्टिल एक्सपेरिमेंटिंग ऑन इट एंड हैंस द पिल इज स्टोर्ड सेफली इन अ ग्लास कंटेनर विच इज कैप्ट इन देयर लैब. ओनली जैक एंड स्पैरो हैव एक्सेस टू द लैब. वन डे द ग्लास कंटेनर स्लिप्स ऑफ द टेबल फॉल्स एंड ब्रेक्स thereby releasing the capsule which on reacting with the hydrogen in the air started shooting sparks and burst into a flame releasing gases. Williams, who lived nearby, hear the commotion in the lab and goes into see what is happening. He later find on out those fumes were banned by the state. ठीक है, they were banned by the state. He then sues the two scientists holding them responsible for the gases which killed the livestock. Will he succeeded? बताइए. तो इसमें right answer है आपका C. Yes, the two scientists would be held guilty for the tort of negligence and should be compensated William. क्योंकि state ने उसको ban कर रखा है, तो भाई आप क्यों use कर रहे हो. ठीक है, that is an act of negligence. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे हम लोग. राहुल वॉज एम्प्लॉयड अंडर अजीत इन फैक्ट्री इन अ गैराज. राहुल कुड सी ओनली फ्रॉम वन आई ड्यू टू सम डिफेक्ट एट बर्थ. ठीक है, ही वॉज इन्वॉल्व इन वेल्डिंग. अजीत हैड प्रोवाइडेड मैंडेटरी गॉगल्स फॉर हिज वर्क बट द राहुल कंसिडर्ड हिमसेल्फ अ मास्टर ऑफ हिज वर्क एंड ब्लैंडली रिफ्यूज वेयरिंग द गॉगल्स डिस्पाइट सेवरल ऑर्डर्स फ्रॉम द अजीत. One day a piece of metal flew while Rahul was doing his work and damaged his good eye. He was rendered blind. Is Azeez liable? तो इसमें बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन है. Azeez will not be liable because उसने तो कहा था भाई आप पहनो goggles, ठीक है, but आप नहीं use कर रहे हो, तो he will not be liable. C will be right answer. अब next है, next question है. सीमा वॉज ब्रॉड टू द हॉस्पिटल फॉर ए डिलीवरी बाई सलूके डॉक्टर सलूके. डॉक्टर सलूके वॉज ऑन लीव एंड हैंस सीमा वॉज अटेंडेड बाई डॉक्टर स्मिता. सीमा गेव बर्थ टू प्री मैच्योर बेबी हु डाइड बिकॉज ऑफ लैक ऑफ ब्लड एंड वीकनेस. ठीक है, सीमा वॉन्ट्स टू सू डॉक्टर सालूके फॉर नेग्लिजेंस ऑन द अकाउंट ऑफ हिम ड्यू बींग ऑन लीव ड्यूरिंग हर डिलीवरी. इज डॉक्टर सालूके लाइबल? बताइए. तो इसमें देखिए, डॉक्टर की लाइबिलिटी इसमें बिल्कुल भी नहीं बनेगी. बताइए बनेगी कि नहीं बनेगी, आपको डिसाइड करना है. चलो मैं आपको दे रहा हूँ 30 seconds वेदर डॉक्टर विल बी लाइबल और नॉट. देखिए इसमें डॉक्टर की लाइबिलिटी बिल्कुल भी नहीं बनेगी बिकॉज, ठीक है, क्योंकि अभी आपको मैंने बताया था वो केस जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया है पैसेज में. सो यार डॉक्टर विल नॉट बी लाइबल. नेग्लिजेंस एक्ट कुछ डॉक्टर ने सच नहीं किया. ठीक है, राइट आंसर इज सी. नेक्स्ट इज डॉक्टर एक्स वॉज एक्यूज्ड ऑफ मेडिकल नेग्लिजेंस फॉर एलिजली नॉट अटेंडिंग अ वूमेन आफ्टर परफॉर्मिंग सीजरन ऑपरेशन विच रिजल्टेड इन अ बर्थ. After the operation, the other doctor Y and Z were of the opinion that the patient needed blood transfusion. ठीक है, they performed the blood transfusion as per the proper procedure, yet the patient died. The family of the patient wants to sue the doctor
acts for criminal negligence, is the doctor liable? Think about it. Right answer is C. No, doctor Y and Z acted as their medical opinion and did whatever they thought was the best thing to do. ठीक है, तो डॉक्टर विल नॉट बी लाइबल, डॉक्टर्स आर प्रोटेक्टेड. ठीक है, नॉट मेयर निग्लिजेंस, मोर देन निग्लिजेंस, तभी डॉक्टर लाइबल होगा. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं. राहुल वॉज ए प्री मैच्योर चाइल्ड बॉर्न विद ए नंबर ऑफ हेल्थ प्रॉब्लम्स. द डॉक्टर ट्रीटिंग हिम नेग्लिजेंटली गेव हिम टू मच ऑक्सीजन. ठीक है, टू मच ऑक्सीजन which could be considered a major cause of permanent blindness. Rahul was later found suffering from a permanent blindness. As per medical evidence, the permanent blindness could have resulted as a result of three of the health condition. Rahul was suffering from due to premature birth. A suit was brought on behalf of Rahul against the doctor. Decide it. ठीक है, तो इसमें राइट आंसर होगा बी. द क्लेम विल नॉट सक्सीड, द नेग्लिजेंस डॉक्टर कांट बी कंसीडर्ड द मटेरियल कॉज ऑफ परमानेंट ब्लाइंडनेस. ठीक है, तो इसमें और भी जो फैक्टर्स हैं जिसके वजह से परमानेंट ब्लाइंडनेस हुई है. ठीक है, चाइल्ड वॉज प्री मैच्योर, और भी डिफरेंट डिफरेंट हो सकते हैं इसमें फैक्टर्स. क्लियर, यहाँ तक कोई डाउट? चलिए अब एक और पैसेज करेंगे. गाइस, मेरी रोज़ क्लासेस होती हैं, स्पेशल और प्लस, सो आप लोग वो क्लासेस भी अटेंड कर सकते हो. ठीक है, चलिए नेक्स्ट पैसेज है. व्हेन टॉर्ट इज कमिटेड मीनिंग दैट अ डिफेंडेंट एक्शन इंटरफेयर्ड विद द प्लेंटिफ पर्सन और प्रॉपर्टी, अ प्लेंटिफ कंसेंट विल एक्सक्यूज द डिफेंडेंट ऑफ द रॉन्ग डूइंग. Although defendant conducts may be considered immoral or harmful, if the plaintiff allow these interferences to occur, the defendant is not considered to have committed a tort. The consent occurs when a plaintiff displays a willingness to participate in the defendant of liability. ठीक है, sometime consent is ineffective under the certain condition. If the plaintiff lacks the capacity to consent, is coerced into consenting the or consents under the false pretenses, the consent is not valid as a defense to the tort. This incapacity must interfere with the plaintiff's ability to weigh the benefits and the consequences of the defendant's suggested conduct. A person suffering from the bouts of insanity cannot be expected to be able to give proper consent, and anyone who take advantage of the fact and put it under any risk or injury shall not have the defense of consent. ठीक है, चलिए इसमें हम लोग एक क्वेश्चन करेंगे. रीड करिए. मनोज वॉज एन एविड फैन ऑफ क्रिकेट एंड विद द इंडिया पाकिस्तान मैच बींग ऑर्गेनाइज इन ए सिटी It enough for fans like him to pay for a premium ticket just to get hold of the match. One on the day of the match, while Manoj was watching the match, a ball by one of the player, Babar, went straight to his shoulder and injured him in the process. ठीक है, he brought an action against the Babar for having made the shot at the place where the audience were sitting, which he could have avoided. ठीक है, हिम बीइंग अ प्रोफेशनल प्लेयर, विल बाबर बी लाइबल फॉर द प्रोफेशनल मिसकंडक्ट. बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इट्स अ परफेक्ट एग्जांपल ऑफ वॉलंटरी नॉन फिट इंजीरिया. ठीक है, वॉलंटरी नॉन फिट इंजीरिया का एग्जांपल है एंड राइट आंसर इज ठीक है सी. अब बताइए, और कोई डाउट हो, क्वेरी हो, आप कमेंट ऑप्शन कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो. एंड एवरी डे आई एम टेकिंग स्पेशल एंड द प्लस क्लासेस ऑन अन अकेडमी प्लेटफॉर्म.
fine. So let's wind it up. Thank you so much, guys. Bye bye. Take care.